चलो गुड मॉर्निंग, सच में हूँ ऑटो पार्ट्स आए हूँ हमारे ट्रैक्टर के डस्ट फिल्टर को साफ कराने। हमारे भैया ने किया हवा मार के डस्ट फिल्टर को साफ और साथ ही साथ हम करने वाले ट्रैक्टर के ऑयल फिल्टर को चेंज। ट्रैक्टर के डस्ट फिल्टर को साफ करा कर निकला मैं घर के लिए निकला। फिर मैं पहुंचा ट्रैक्टर के पास। ट्रैक्टर के पास पहुंचा तो देखा भैया ने हमारे चेंज कर रहे थे ऑयल फिल्टर और फिर नए वाले ऑयल फिल्टर पे डाला ऑयल, उसको किया सेट और बचा हुआ ऑयल डाले हम ट्रैक्टर के इंजन पे। फिर हमने किया ट्रैक्टर को ऑन, बट ट्रैक्टर ऑन नहीं हो पाया। फिर हमने हमारा पंप और फिर कुछ टाइम तक पंप मारने के बाद फाइनली हमारा गाड़ी चालू हो गया। उसके बाद किया हमने रोटोटर का फिर को करते हैं पेन। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।